सब्सक्राइब कीजिए बंगाली ब्लैक मैजिक अमलियात चैनल को, हिट कीजिए बेल आइकन को ताकि हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। हमारी वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। इससे मज़ीद और अच्छी वीडियो आप लोगों को शेयर करूँगी। आप उस अमल से फ़ायदा उठाएं, दूसरी को भी फ़ायदा पहुँचाएं। हमको दुआ से याद रखें। मेरी वीडियो बहुत ख़ास अमल में पेश करूँगी, आप भी इस्तेमाल करें। अभी वीडियो की तरह आ रहा हो। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं बंगाली अमिल। बहुत दोस्तों की फरमाइश के बाद मैं एक अमल आप लोगों को शेयर करने जा रहा हूँ। बहुत भाई मेरे व्हाट्सएप में कॉल में बात करती है, भाई दूर दराज के मरीज़ को मैं कैसा तशख़ीस करूँ, उनका मरीज़ का हाल कैसा पता चलाऊँ, किस तरह मरीज़ है और क्या मसला है, बंदिश है या जादू है या टोना है या आसिब है या जिन्नात है या जिस्मानी मरीज़ है। तो मैं एक अमल आप लोगों को शेयर करने जा रहा हूँ। ये बहुत ख़ास एक अमल है। ये इसी तरह बद्दुआ का अमल किसी को शेयर नहीं करती। उस्ताद की खिदमत 10-12 साल के बाद इसी तरह अमल भी नहीं देती। ये एक अमल है, ये एक राज अमल है, मैं बता दे रहा हूँ। ये मेरी एक दोस्त है, वो तजर्बा किया है और बहुत लोगों को तजर्बा किया। वो दोस्त है मेरे गांव का है, वो भी यह अमल हर वक्त करता है। तो आप भी यह अमल कीजिए, फ़ायदा उठाएं। बिल्कुल आसान अमल है, 21 दिन का अमल है। तो अमल का तरीका ये है, ये नौचंदी जुमारात से यह अमल शुरू करना है। रात 12 बजे के बाद अंधेरी कमरा करके अंधेरी कमरा में यह अमल पढ़ना है। पहली दिन 100 मरतबा ये जो आज़िमत देख रहा हो, आबुदूह जाबुदूह बेखबर की लाबुदूह। बेखबर जिस जगह में है उस जगह मरीज़ का नाम लेना है, उनका मान का नाम लेना है। ज़कात देने के टाइम बेखबर की लाबुदूह ये बोलना है। और जब भी काम लेना है फ़लान बिन फ़लान की खबर की लाबुदूह इसी तरह बोलना है, ठीक है। तो पहले दिन 100 मरतबा, दूसरी दिन 200 मरतबा, तीसरी दिन 300 मरतबा, चौथी दिन 400 मरतबा, इसी तरह 11 दिन 1100 मरतबा पढ़ना है। और 12वीं दिन से भी 1000 मरतबा, 13वीं दिन आप भी 900 मरतबा, इसी तरह कम करते आए। और 21 दिन में 100 मरतबा, 21 दिन 100 मरतबा, बस ज़कात अदा हो जाएगा। ये जब भी आप ये अमल पढ़ेगा, ज़कात देगा, तब सिंदूर का बखूर जलाना है। थोड़ा थोड़ा सिंदूर आपके जलाना है, बखूर देना है। और ये अमल बिल्कुल परहेज़ के साथ करना पड़ेगा। नौचंदी जुमारात से शुरू करना है और परहेज़ जलाली जमाली करना पड़ेगा। कम से कम मछली, अंडा, गोश्त, दूध, दही बीवी के साथ हम बस्तरी और जानवर का जो चीज़ होती है ना, ये सब चीज़ परहेज़ करना पड़ेगा। सिर्फ जौ की रोटी और मूंग की दाल, आटे की रोटी, इसी तरह चीज़ आप खा सकती है, ठीक है। मछली, अंडा, कोई चीज़ अंडा वगैरह कुछ नहीं खाना, ठीक है। तो बिल्कुल आसान अमल है। ये अमल करने के बाद आप खुश हो जाओगी। दूर दराज के मरीज़ को भी तशख़ीस कर सकती है। मैं तरीका बता दे रहा हूँ। अमल जब पूरा हो जाएगा उसके बाद भी आप हर दिन 7 या 11 मरतबा मदामत रखना है, वरना अमल ज़ाया हो जाएगा। जब काम लेना है तो मरीज़ के बारे में पूछना है तो सिर्फ 7 मरतबा पढ़े और मरीज़ का नाम, उनका नाम भी आप लेना है। उसके बाद भी आप आँख बंद करें, उसी वक्त मरीज़ का जो भी हाल है आपकी दिल में मनकशफ हो जाएगा, ठीक है। आप जो भी बोलेगा वो मरीज़ को आप दिल में जो आएगा वही बोलेगा, वो 100% श्योर होगा, वो ही उनका मरीज़ होगा, वो पता चल जाएगा। इसी तरह चीज़ उनके ऊपर है या वो चीज़ किया है, ये मरीज़ है, ये बीमार है, ठीक है। आईने की तरह आपके दिल में ये मौकिलात आपको बता देगा। तो ये मरीज़ का ये है, वो है, इसी तरह बता देगा। जो भी करेगा इंशाल्लाह पता चलेगा। ये कश्फ का एक अमल है, ये कश्फ अमल है, ये बहुत ख़ास अमल है। ये बद्दुआ का एक मौकिलात होती है, वो मौकिलात उस अमल के साथ है। और वो भी दूर दराज का ख़बर आपको पहुँचा, किसी चीज़ के बारे में मालूम कर सकती है। जितने जायज़ काम है ये सब मालूम कर सकती है। लटी सिट्टा वगैरह इसी तरह मालूम नहीं करना, वरना अमल ज़ाया हो जाएगा और आपके नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो 21 दिन तक ये अमल करना है। पहले दिन 100 मरतबा, दूसरे दिन 200 मरतबा, इसी तरह 11 दिन 1100 मरतबा, 12वीं दिन फिर 1000 मरतबा, 13वीं दिन 900 मरतबा।